यहाँ पूरा खड़ा होने की व्यवस्था है भाई, और यहाँ पूरी कलाकृति है इसके अंदर, पूरा यहाँ तक है, और ये पूरा पत्थर का बना है, इतना है मतलब पूरा क्षेत्र। तो ये पूरा पत्थर का मामला है, और ऊपर नीचे पूरा पत्थर का बना है। ये इस 9वीं 10वीं शताब्दी में बना है ये पूरा, और मजा आ गया है।